अस्सलाम वालेकुम जी, मैं तो संदा दोस्त, तो संदा प्रा, तो संदा होस्ट, तो संदा मेजबान शबीर खान स्वाती। और तुसी आखो कि ए पहले राती आंदे हुंदे और तिहाड़ी किस तरह आ गया जी? बिल्कुल, साड़ी प्रोग्राम का जो टाइम है सोना दस हज़ारे का वो चेंज हो गया। पहले शामी 6 to 7 हुंदा सा, हुण तिहाड़ी 12 to 1 के 1 बजे तक हुंदा होया करसी। तो चलो जिहड़े कार विच असां भैण भरा बैठे देने, वो अगर टीवी स्विच करन के टू टेलीविजन स्विच करन ते असा टेलीफोन कॉल जरूर करन, क्योंकि असा ना खून बद है जी तुसानी टेलीफोन नाल। ते इस प्रोग्राम दा मेज़बान मैं होना ते नाल मेरे नाल नौशीन हुंदी, ते नौशीन दा पता नहीं कि किथे वे, बहरहाल जिथे भी होया मैं मेरी दुआओं च हमेशा हो इंशाल्लाह उसी अल्लाह उसां खुश रखे ते आबाद रखे, आमीन। मेरे ख्याल भी तुसा नज़र चेक करानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ते हर कदे आओ जी मेरे भैन भरा मसेर चचेर फुफेर ममलेर। खैर इन्हां दी क्लास ते मैं बात भी किन्नी आ, पहले तुसी सुनाओ कि ठीक ठाक हो, खैर खैरियत नाल हो? अज तुसी थोड़े जे हैरान भी हो सोगे, अज असी किधर बुधारे वाले दिहाड़े जिहड़ा है वो हाजिर होए हाँ, क्योंकि असी जमरातियां होने हाँ। लेकिन आखते ना कि बुध त्यार कम सुध, ते बुध होवे जमरात होवे जुमा होवे, लेकिन मकसद असां दा यही है कि तुसां वास्ते सोहणा जिहा प्रोग्राम जिस तरह ना है जी सोना दे सजार वो किन के आने। तो खैर तुसी ठीक ठाक हो सो, खैरियत नाल हो सो, प्रोग्राम में बुक हो जे हमेशा दी तरह, तुसां दियां कालां भी शामिल कर सा ते हुण शबीर भाई दिलजुल सा, क्योंकि इन्हां दी नज़र थोड़ी जी कमज़ोर हो गई है, वो असन दे पासे इनको बिच एक कहावत है, खैर वो आखते कि खल तो दान नज़र नहीं आता, खैर मैं दान दाबे नहीं आया ਉਹ ਮੇਲ ਹੁੰਦਾ ਤੋ ਸਮਾਂ ਤੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਤੋ ਸਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਸੀ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਜੜਾ ਨਾ ਕਰਕੇ ਨੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਮੈਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਪਰ ਤੋ ਸਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਸਾਂ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਸਕਾਂ। ਵੈਸੇ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਤੁਸੀਂ ਅੱਛਾ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਫੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਛੁਪ ਕੇ ਤੇ ਮਾਫਤੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕਾਰ ਆ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਸੋਫੇ ਆ ਦੇਖੋ ਤੇ ਮਾਂ ਦੇਖੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਫੇ ਪਿੱਛੇ ਛੁਪ ਵੀ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਛੁਪਣਾ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਕੈਮਰੇ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਨਾ ਆਸਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਐਵੇਂ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੇਖਣੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਛੋੜ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਜੁਲੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਨਾ ਛੋੜ ਰੱਖਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਹਜ਼ਾਰੇ ਵਾਲ ਭੈਣ ਭਰਾ ਇਸ ਲਈ, ਚਾਹੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਣ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹੋਣ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਣ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੇਖਦੇ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਠੰਡ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਠੰਡ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਸੁਣਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਹੋਣ, ਖਾਸ ਕਰ ਉਹ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਐਪਟਾਬਾਦ ਹਜ਼ਾਰਾ ਮਨਸੇ ਰਾਰੀਪੁਰ ਜਾਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆਏ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਔਰ ਇਹੀ ਅਸਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਸੈਲ ਸ਼ੈਲ ਵੀ ਕਰਾਵਾਂ, ਮਾਈਏ ਟੱਪੇ ਵੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਨਾਲ, ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਕਾਲਾਂ ਜਿਲੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਲੇ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁੱਲ ਕੇ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਦਿਲੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਸਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ। ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣੇ ਦੀ, ਅਗਰ ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਦਿਲ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲਾਣਾ ਨੰਬਰ, ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਨੰਬਰ ਲੱਗ ਆਗਤਾ। ਤੇ ਖੈਰ ਤੋਂ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ ਦੀ ਹੈ, ਤੋਂ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਇਸੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਚਾਹਾਂ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਜੁਲਾ ਲੋਕਾਂ ਸੈਰ ਕਰਾਵਾਂ ਸੋਹਣਾ ਦੇਸ ਹਜ਼ਾਰੀ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ, ਇਸੇ ਲਈ ਤੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆਖਦਾ ਹੋ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਕਿਸੇ ਤੁਪਾਂ ਲਈ ਜਾਈ ਤੇ ਜੁਲਾਂ ਤੇ ਆਓ, ਤੁਸਾਂ ਖੜਨੇ ਆ, ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਾ ਵੀ ਹੈ, ਸੈਲ ਸਪਾਟਾ ਵੀ ਕਰੋ ਨਾਲ, ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਧੁੱਪ ਵੀ ਸੇਕੋ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਪੈਕੇਜ ਤੱਕ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਸਾਂ। ਐਪਟਾਬਾਦ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਸ਼ਮਾਲ ਮਸ਼ਰਕ ਤੇ ਠੰਡਿਆਣੀ ਦੇ ਦਾਮਨ ਵਿੱਚ ਆਬਾਦ ਕਾਕੂਲਾਂ ਦਾ ਗ੍ਰਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ 400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆਬਾਦ ਹੈ, ਇਹ ਗ੍ਰਾਂ ਤਰਿਆਂ ਪਾਸਿਓਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪਹਾੜਾਂ ਵਿੱਚ ਘਿਰੇਦਾ ਹੈ। ਇਬਤਦਾ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂਆਂ ਇਸ ਗ੍ਰਾਂ ਵਸਾਇਆ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਕੌਮਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਬਾਦ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੂਨ, ਗੁੱਜਰ, ਅਵਾਣ, ਸੈਯਦ, ਮੁਗਲ, ਕੁਰੇਸ਼ੀ, ਅੱਬਾਸੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕੌਮਾਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਅਤੇ ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ ਇਸ ਗ੍ਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਕਾਕੂਲ ਮਿਲਟਰੀ ਅਕੈਡਮੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਸ ਗ੍ਰਾਂ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਤਕਰੀਬਨ 20 to 25 ਹਜ਼ਾਰ ਹੈ। ਇਸ ਗ੍ਰਾਂ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ 20 ਮੁਅੱਲੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਮਲਾਸ਼ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਮੁਅੱਲਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਚੋਅ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤੋਂ ਨਾ ਸਿਰਫ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਆ ਬਲਕਿ ਪਾਕ ਫੌਜਾਂ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਗ੍ਰਾਂ ਦੀ ਸੁਣਿਆਈ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਦੇ ਕੁਝ ਮਸਾਇਲ ਵੀ ਹਨ। ਸੜਕ ਜਾਇਓ ਜਾਇਓ ਭੱਜੀ ਦੀ ਹੈ ਬਲਕਿ ਕੱਚੀ ਹੈ, ਜਾਈ ਜਾਈ ਗੰਦਗੀ ਦੇ ਢੇਰ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚਾਣੇ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦੋਬਸਤ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਬੜਾ ਮਸਲਾ ਐਬਟਾਬਾਦ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਮਿਲਾਣੇ ਵਾਲੀ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਜੁਲਣੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਅਤੇ ਉਹ ਮਰੀਜ਼ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਇਲਾਜ ਵਾਸਤੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਜੁਲਦੇ ਹਨ, ਸਾਰੇ ਮੁਤਾਸਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
काकूलन दा स्कूल 2005 दे जलजले विच टह गया आ ते उस तो बाद दे अज तक नहीं बणा गया ते इस ग्रां दे बच्चे मुख्तलिफ जाइयां ते बह के तालीम हासिल करदे ने। जी एक बार फिर आखसन तुसा हर कदे आओ। खैर मैं तूफान का जिक्र किया है लेकिन ठंडियाणी का नाम सुन के तुसा थोड़ी थोड़ी ठंड भी लगी हो सी ते अच्छा लगता है जल्द ठंड होंगी है तो धुप ता ही चंगी लगती है। खैर असी ठंडियाणी दे जड़ा मलहका इलाका है दामन बिच है ककूल बिल्कुल जी ककूल बहुत ही खूबसूरत एक एबटाबाद का इलाका है और जिथे गल होंगी है मिलिट्री की मिलिट्री अकैडमी भी है और आसे पासे सारे जड़ा है संधि अफवाज माशाल्लाह माशाल्लाह और साढ़े जितने भी ये अफिसर बनते ने माशाल्लाह इतों ही ट्रेनिंग करते हैं और इतों ही जड़ा है ना वो पाकिस्तान की फिर खिदमत करते हैं पाकिस्तान का नाँ रोशन करते हैं पाकिस्तान के बॉर्डर की हिफाजत करते हैं आवाम की हिफाजत करते हैं तो वह अफिसर इतों ही जी पी एम ए काकूल अकैडमी तो माशाल्लाह बन पास आउट होने बिल्कुल जी कॉलर असन नाल मौजूद हो ना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी हर कदे आओ जी कौन बोल रहे हो ते कितो कॉल कीती है। मैं अहमद बोल रहा हूँ आजाद कश्मीर मुजफ्फराबाद से। अच्छा जी अहमद अहमद तो सदी मादरी जबान केड़ी है इनको ते इनको भी गाल करो ना इनको तो प्रोग्राम देखते हो ते इनको भी गाल कर सो ते ज्यादा अच्छा लग सी। जी मैं तो सा अपना शकील अवान दे गाने रिप्लाई करदे हुंदे हो ना ते उन्होंने एक माया रिप्लाई करदे हो अगर ठंड हो कश्मीर शकील अवान दे माई चंगे लगदे सुना सो भी कुछ गा के दसो ना असा अच्छा कोई भी एक आद माई जरा दिले ते बस गया हो फौजी भरा हो असांदे मुल्क दे जड़े ने हिफाजत करदे हो साडे और असीं तुसां बड़ा प्यार करने आ तुसां अज असां इतनी जबरदस्त दिले नाल शकील अवान दी गल कीती है ते बस तुसां निकाल मुक्सी ते थोड़ी देर बाद तुसी देखसो असी तुसां पूरा शकील अवान दा गाना सुना छोड़सां। सही है आपणा बहुत सारा ख्याल रखियो जी बहुत सारा ख्याल रखियो ते प्रोग्राम इसी तरह देखते रहो बिच शामिल भी होंदे रहो ते इथे टाइम हो गया ने कि जे दमे दा दमे तो मुड़ के आसा फिर शकील अवान दा खूबसूरत जब माईया गीत भी दमक सा बवंदा है हर कदे आओ तुसी प्रोग्राम देखते हो सोना देश हजारा और तुसी मुश्किल सर्दी विच गुजारा ना ना अच्छा खासा गुजारा हो वक्त है अल्लाह दी दीती हुई तोपे बाहर जरा निकलो तोप लो आओ गरम कपड़े पाओ कितना आसान जड़ा है इसका वो है आल है आल तो है लेकिन इस विच एक दुख की गल भी होंगी कि तुसा पता है कि पिछले दो साल में जबटाबाद विच तीस तीस त्री लोग तकरीबन वो फोत हो गए उसकी वजह है कि वो राती गैस तो हीटर लाने हाँ। और गैस चली जुलती है तो परसों राती भी जी नवांशहर बिच चार लोग जड़े ने वफात पा गए ने त्रै बच्चे एक वालदा तो वालद की तबीयत हूँ भी जी है ना वो बड़ी नासाज है आई सी यू बिच तो बराए मेहरबानी जी गैस होंगी सहूलत वास्ते आधा घंटा एक तुम गैस ला के कमरा गर्म कर छुड़ा करो ये नहीं कि सारी रात मतलब तुसा कमरा गर्म कर दो गैस जी ना उस दौरान चली जुलती है तो कितनी अमवात हो गई आख आख के थक गए हैं बल्कि हर जगह हर मतलब केटू तो ऐसे आख आख के थक गए हैं हर जगह लोग आखते रहने बिल्कुल लेकिन समझ नहीं आती कि तुम कदों ये सीखो कि गैस
जब तक तुसी जाग रहे हो आधा घंटा घंटा यूज करके कमरा गर्म करके सब बंद करके पिछू वाल तू बाकायदा बंद करो बिल्कुल तो फिर सैर हो बिल्कुल। और अक्सर जो गैस चली भी जुलदी है तो उसी सूरत में जड़ा जब तुसा पता के गैस जुलदी है तो तुसी वेले नाल ही बंद कर छोड़ो ते तुसा दी अपनी हिफाजत ते तुसा दी फैमिली दी हिफाजत दे वास्ते वे सारा कुछ। खैर जी कॉलर असन नाल मौजूद हैं जी कॉल चा कहने अस्सलाम वालेकुम जी वालसाम जी क्या हाल ठीक है जी हर कदे आओ जी कौन बोल दे हो कितो कॉल की थी मैं सलमान बोल रहे जी अबे अबे ना ना बंडी लग रहा है बेली ना में अच्छा अबे जी कड़ी जाई दे हो अबे स्टेशन के सामने ना स्टेशन के सामने स्टेशन के सामने पारले पासे हां जी काला मीटर है काला मीटर अच्छा वो पारले पासे पहले ग्राउंड जो होंदे उसे क्रिकेट खेलने होने हुण भी है कि नहीं है बहुत शुक्रिया ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਜੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਸਹੀ ਤੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸੈਟਅਪ ਬਣਾਵਾ अच्छा सही है जी चलो असन ये दुआवां ते सनाल ऑन प्रोग्राम ते सा पसंद आंदे देखते होंदे हो रेगुलर प्रोग्राम बाकी कड़े प्रोग्राम देखते होंदे हो मेरा कार के तू मेरा कार रे मेरे प्राप्त थी मेरी प्रणाम थी बिल्कुल जी इसमें कोई शक नहीं तो सदा अपना चैनल है फैमिली चैनल है ते तुसी इसका एक हिस्सा हो फैमिली असि कले इथे जड़े काम करदे हैं ए नहीं है तुसी असन नाल हो असि सारे मिलके एक फैमिली दा इसका मतलब है फैमिली चैनल बिल्कुल जना मेरा कार है पहचान जी करांदे हो ना अक्सर लोग जड़े हैं बाहर शहरां में जुल के ना वो इनको भी नहीं बोलते ते ना वो दस्ते कि असीं कड़े लागे दे आ बिल्कुल मेरे ते पिंडी दे ना 3-5 साल हो पिंडी दे ना अच्छा जिहड़े लोग मैं कोलांदे ना ते मगर नहीं किसी बोली नहीं बोलते थोड़ी हो लेकिन मेरा कल्चर मेरी है वेलियां अपनी मादरी जबान छोड़ देने उन्होंने कोई फिर आखते उन्होंने कोई ना प्रसान नहीं होंदा फिर लोग भी नहीं पता होंदा किथे दे ते किथे दे नहीं एक मसला होंदा इसी वास्ते आखते ना कि अपने कल्चर अपनी जबान कदे ना भुलो और केटू टेलीविजन जदू ता है और इसी हस्ते आपने एक हमेशा कल्चर हस्ते काम कर दे तुसी अगर अजारे दा देखो पोटोहार दा देखो अपना सरायकी देखो क्वेटा देखो पश्तो देखो ये सारे गिलगित बल्तिस्तान चित्राल चित्राल गिलगित बल्तिस्तान ये मल्टी लैंग्वेज चैनल है और ये इसी हस्ते बने है कि हर जगह दी जिहड़ी अपनी जबान है वो हमेशा जिंदा रहे बिल्कुल जी बहुत शुक्रिया तो संदीप काल दा इसी तरह प्रोग्राम देखते रहो इस पे शामिल होते रहो ते मेरा बिल्कुल दिल आता है कि शकील अवान दा गाना जो सने फौजी प्राज जो अहमद है ना जी कश्मीर तो ना उन्हें सारे जितने भी आर्मी वाले जितने इस टाइम बॉर्डर पे बैठे थे तो सारे डेडिकेट करने आओ सुना
Thank you.
हर कदे आओ हर कदे आओ एक शकील अवान का गाने भी तुसा सुन के दा ब्रेक भी तुसा देख के दी कमर्शियल भी देख के दे और उस तो बाद असी मुड़ आए क्योंकि एक ब्रेक करनी बहुत जरूरी होंगी है निज़ाम शमसी ते निज़ाम तवानाई वास्ते। तो ब्रेक में जी बहुत सारे मैसेज आए कि जी असा कॉल कर रहे सा लेकिन किसी जगह कॉल हो रही या नहीं हो रही पर असी उन्होंने ना चाह करने हैं जी। हाँ जी बनारस इस्लाम गुजर जी अबटाबाद तो प्रोग्राम देख रहे हैं सारी फैमिली नाल और जी मेरे बहनोई ने अजी पीरजादा खान वो देख रहे हैं नाल पांजा है मेरा फैसल वो देख रहे हैं हिलकोट तू जनाब और तुसा सारे हैं जी हर कद आओ अस्सलाम वालेकुम और खुश रहो आबाद रहो जो तुसी असने प्रोग्राम नाल इतना प्यार कर दियो। एक टेलीफोन कॉल है मेरे ख्याल पहले चार बिल्कुल जी टेलीफोन चा के ना अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम लाला जी के हाल है ठीक हो जी? ठीक ठाक जी सोनी आवाज किसती है जी किथों बोल दियो बाजी और सलाम देने वालेकुम सलाम जी वालेकुम सलाम। मैं हरिपुर रियाना मल्हास मलमोरी तो अख्तरनवाज गल कर रहा। अच्छा अच्छा क्या हाल है जी अख्तरनवाज साहब ठीक हो खैरियत है? बस अल्हम्दुलिल्लाह जी थोड़ियां दुआवां ने असनियां दुआवां थोड़े नाल ने मेहरबानी सर मन से रहे रहे लोगों को सलाम है। वालेकुम सलाम जी। बस स्क्रीन तो गए थे कुछ फोन कलाम नहीं हो रही कैसर नजीर तनोली। अच्छा ए मनसेरे नाल ताल्लुक है इन्हां दा? कैसर नजीर तनोली साहब मनसेरे जिथे भी हो इन्हें को कॉल करो इन्हें राबता करो ते एक कॉल राबते मुझ जरूरी होने अगर ये अड़ जुलन तो इंसान के रिश्ते जड़े ओ उस बीच जड़े ना गैप पैदा हो जुलदी एक दूरियां पैदा हो जुलदी ते लिहाजा ये दूरियां ना करो। बहुत अच्छा है जी प्रोग्राम बहुत अच्छा है बहुत पसंद करने हैं और मैं कोशिश करना कि तुम प्रोग्राम सुना ते बहुत खुश रखे और प्रोग्राम इसी तरह देखते रहो असो मशवरा देंदे करो कोई मैसेज आए तो दो बस मलबरी ने लोग आखो यार मुसलमानी ने तरफ टुरु जरा ते इत्तेफाक रखो ते झगड़े फसाद ना करन बस गलत यही है ना। अल्लाह करे लोग समझ आ जुले अल्लाह इत्तेफाक देवे सारे। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह तुसा भी खुश रखे जी बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया और असा तुसा कल दे इंतजार रसी ते ए प्रोग्राम चुके त्याड़ी बोधा जी 12 तो 1 हो गया इस तरह रिपीट जेड़ा टाइम है वो भी तुसा को 10 छुड़ने जी जुमरात आ ए त्याड़ी 12 तो 1 बजे तक इसी टाइम लगे करसी और बोधा जड़ा जो हफ्ते हैं हफ्ते हैं जुमरात है जड़ा जी वो गिलगित बल्तिस्तान का प्रोग्राम अक्सर गिलगित बल्तिस्तान लगे करसी जुमे सदाए चतराल लगे करसी 12 तो 1 बजे तक और हफ्ते हैं असंद सोना देश हजारा जड़ा रिपीट बिच 12 तो 1 बजे तक ये तुम देखा कर सो सिर्फ और सिर्फ बिल्कुल जी दाड़ा चेंज होया काफी सारे लोग जड़ा है पता नहीं लेकिन ओ एना होवे के कल जड़ा है टीवी ला के बैठे दे ओन जे भाई ये के आज ते नहीं होया लेकिन असी कोशिश कर सा के असी अपने प्रोमो विच भी ए चीज अनाउंस करके ना के तुसा टाइम ते दाड़ा दस छोड़ा लेकिन शबीर भाई एक बार फिर रिपीट कीता है ते जिन्ना जिन्ना नहीं पता रिपीट करके ने कोई बिल्कुल जी ते प्रोग्राम जड़ा है रिपीट विच जुमराती 12 कल 12 बजे तो 1 बजे तक रिपीट भी देख सो ते फिर हफ्ते हैं 12 तो एक कल रिपीट भी तुसी देख सो अक्से गिलगित बल्तिस्तान कल अक्से गिलगित बल्तिस्तान देख सो जड़ा हफ्ते ए वाला प्रोग्राम हफ्ते वाले दाड़े 12 तो है तुसी ए रिपीट भी तुसी हफ्ते हैं देख सकते हो। खैर एक कल रसन नाल मौजूद हैं ते कल जाके अस्सलाम वालेकुम। मैं 7 साल हो गए तुसन प्रोग्राम तकड़े हो। अच्छा जी हर कदे आओ ते कौन बोल दे हो? खुश रखे जरूर सुना
जी जी अफसर जबीर कदाय उन्हें तो सलाम दिया था कि इसके लिए और का खास भाई ने मारे ना बहुत सलाम दिया है जी जरूर असी उन्हें सलाम दे जरूर दे सा उन्हें की जरूर दे सा इंशाल्लाह तो सा की दुआ दियो ते टीवी के टू टीवी देखने रहो ते इंशाल्लाह सारे दुआ जड़ा तो सा सलाम है सारे की पहुंची जी बहुत शुक्रिया तुसानी कॉल दा इना कॉल की थी और जाहिर है केटू चैनल नाल मोहब्बत है इना दी बिल्कुल बिल्कुल कितने दूरों ही कॉल कर रहे हैं और दिल विच होंदा है ओ यार असा ए सुनाओ असा ए सुनाओ असी इस दी आवाज सुन सा असा ए सुन और कई चीज ने खूबसूरती होंदी है रंग होंदे हैं हम बिल्कुल मोहब्बत ते रंग केटू दे संग जी बिल्कुल और असी चाहने हैं कि तुसी खुश रहो प्रोग्राम करने का मकसद यही है कि थोड़े चिरे आस्ते तुसी अपने जिहड़े मसले मसायल है ना जिंदगी नाल चलते रहते हैं ना थोड़े चिरे आस्ते तुसी पासे रख के थोड़ा जा जड़ा टाइम है वो तुसी मुस्कुराटा नाल गुजारो एक चीज दा मैं मुको मुझ दुख है नोशी आज तो सब दुख ही दुख है हर दुई गलन ते तुसी आखदे आज मैं दुख है बड़ा दुख है शामी पहले प्रोग्राम लगदा असा से नी पैणा टेलीफोन कर दिया से उनों कोले पुछते हुंदे असे राज के पकाया हुण के आखसा किस को आखा मेरे ख्याल में लोग दाड़ी भी पकांदे शबीर भाई लेकिन राती जो है ना वो जरा अच्छा लगता है ना त्रै टाइम खाने लोग अच्छा हाँ ये ओन खा के बैठे उस ओन दाड़ी दी तैयारी कर दे उसे ने टाइम जड़ा ऐसे ले ओन भी ओ किचन बेच असन दी जड़ी खावतीन होंदी हन ओ ऐसे ले माशाल्लाह दाड़ी दे खाने दी तैयारी कर टेलीफोन करो जी असन को दस दोपहर के पकाया हां माते सी नाल थोड़ा जे ना दा टेड पर जुले जब तक के टेलीफोन कर बैठ टेलीफोन करने उस बाद तो एक जबरदस्त मजा ये खा के भी दस्ते हां चलो जी अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम सर कौन बोल दे जी किथों सर पिंडी बोल रहा हूं शबीर बोल रहा हूं क्या ले जी ठीक हो जी बिल्कुल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दुआएं सुनिया ठीक ठाक हां सेहत अच्छी है बिल्कुल अल्लाह का शुक्र है लख लख शुक्र है परवरदिगार का किथे दे हजारे दे सारू हजारे नवे शहर दे हां लेकिन बदकिस्मती ना तू पूरा साल है एक दफा बैठी रहा बार गश्ती जरूर हां अच्छा अच्छा बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया और सेहत अच्छी है तुसन दी बिल्कुल ठीक ठाक हां रे जी दिन दा प्रोग्राम लगा छड़ा ਉਹ ਕੇ ਟੂ ਟੀਵੀ ਦਾ ਇਤੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਨੀ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੈ ਕੇ ਸਾਰੇ ਸਹੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੰਮ ਸ਼ਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸਾਂ ਤੇ ਉਹਨ ਵੇਲੇ ਆਈਆਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਪੈਨਸ਼ਨ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣਾ ਕਿਹਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਾ ਲਈ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਾਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸੋ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਜੀ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਬਹਿਣ ਦੇਣੀਆਂ ਤੀਆਂ ਪੈਣਾ ਬੀਵੀ ਬੱਚੇ ਹਾਂ ਜੀ लगाया मखन भी पेद है मखन पिया लस्सी जी सर्दी है लस्सी का दिल नहीं करता बिल्कुल जी स्याले भी लस्सी पीनी भी नहीं चाहिए थोड़े जा सेहत का भी ख्याल रखना चाहिए ना लेकिन मखन खाना चाहिए मखन जरूर खाना चाहिए जो इस टाइम से ये किसी तरीके ना कोई दी है तो दसो मैं अपने भरा भैन को भी भेजो ना तो साफ छोड़े बस साथ से जाने नहीं खानी मैं खाना और मखन पा छोड़ प्यार मोहब्बत की खुशबू मुस्कुराने की खुशबू जितने भी हजारे वाल भैन भरा ने जल्दी जल्दी उन्होंने खुशबू ने बिखेर छोड़ो बिल्कुल जी बैठे दी चलो फिर अनाउंस करो बिल्कुल जी एक खाके दसा ताकि चेहरे ते मुस्कुराहट आवे ते आओ जल के असीं भी देखते हैं ते तुसीं भी देखो जी और अले थोड़ा जा टाइम है अला क्यों क्यों हो गया थोड़ा साना थोड़ा जा मुश्किल होता है ना हां साना ऐसे बहुत जोर चाहिए बहुत गड़ियां तेका मारना पैंदा है
और पेट्रोल पाना, फिर पेट्रोल पाओ भी, फिर भी गाड़ी दे इंजन शंजन प्रॉब्लम होंदा है। ना ना असल में सियाल है ना, तो गाड़ियां स्टार्ट थोड़ा जा टाइम लांदियां। हां ते ए तुसन ये भी एक लोग हस्ते हो सुन जरे ना असन नाल प्रैंक कीता, प्रैंक नहीं कीता सुना सा तो सा जरूर दस सा। बिल्कुल, तो कुछ होंदा है टेक्निकल थोड़ी जी चीज हो गया वो सेट हो गया। खैर जी उतने चिर तक असी टेलीफोन चा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, हर कदे आओ जी, कौन बोल दे हो? मैं क्वेटा से बोलना पे सही है, मुझे जुदून। अच्छा, ओ जुदून साहब क्या हाल है? शुक्र अल्लाह का। क्वेटा पे की कर दे हो जी? बस जी क्वेटा पे रिटायर मुलाजम आ रेलवे का। रेलवे का जी जी, ऐसा मतलब रेल गड्डी ते आंदे हो सो फ्री बिल्कुल जी। ते हजारे नाल जिले दी ख्वाहिश है के आपा होना ते भाजी है मियां ना जी, के क्वेटा एक प्रोग्राम रखो ना। अच्छा, वैसे कोटे तो प्रोग्राम होंदे भी है ना, असंदा कोटे सेंटर भी है के टू चैनल ते। कोटा दे वाले नाल जान जान बलोचिस्तान तुसी जड़ा प्रोग्राम देखते हो उथों ही होंदा है, ते उस तो अलावा जड़ा तुसी दावत देंदे हो ते असंदी कोशिश होसी के जरूर क्यों ना, क्योंकि असंदा सारे बार खुशी दी गल है के साडी सारे इलाके बे के पाकिस्तान बे के दुनिया पे पहचान हो गई है साडी जी। बिल्कुल बिल्कुल हां जी। ते ए दसो के हजारे बेच केड़े इलाके नाल ताल्लुक है? आसन हवेलियां कोलो थोड़ा आगे रजोईया ग्रां है। रजोईया दे अल्लाह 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 कलाखान भाजी दे ग्रां हो? हां कला भाजी साडे समझो चाचे दे असन ताए दा पुत्र है। अच्छा अच्छा, मेरा सलाम आखे हो ना जी। ते फैमिली उधर ही है तुसा दी कोटे? जी सा असी तकरीबन साने काट तो इथे हां। अच्छा, फिर तो काफी अरसा हो गया, तो चक्कर शक्कर लग दे ग्रांड है? हां चली थे हो जी। अच्छा, तो ग्रांड श्रांड मिल दे हो? ग्रांड है नहीं, हम बच्चे घर आज पहुंच गए इन ग्रांड। अच्छा, तुसी तो फिर बैग दास होए दे हो सो दिल खफा है? ना जी, तो सा प्रोग्राम देखना पे, बस आपा होना देखना पे, भाजी होना देखना पे, ते मैं है कोई एक प्रोग्राम का पता नहीं दिल कर रहे क्या सी भी। इंशाल्लाह जदू भी मौका आया इंशाल्लाह जरूर आसा रखसा प्रोग्राम जी। अमानुल्लाह नासर आपने ऐसा को दावत देवे ऐसी आवा उठे भी दो चार ठीक है जी, इंशाल्लाह उस तक ऐसी पहुंचता जी। जरूर जी, क्यों ना। बहुत शुक्रिया तुसा इतने दूरों काल कीती है, सनन गल बात कीती है, और इसी तरह प्रोग्राम देखते रहो, इसमें शामिल होते रहे हो। बिल्कुल बाजी, असी भाजी दे आपन दा विदार के वो असा जड़ा पूरा पाकिस्तान फेर छोड़ देने केंटे पे जी। ए ते फिर मन से के टू टीवी दा कमाल है। हां जी, बड़ी मेहरबानी जी। मेरे ख्याल है जो उन पैकेज तैयार हो सी सजाद जी, अजी भी नहीं ना हाले इंतजार फरमाइए। हां जी, वैसे इंतजार करना कितना औखा होता है ना। इंतजार बस उसी टाइमलाइन थे उसी पर छोड़ आगे पीछे हो गया उसी। बिल्कुल, ये भी होता है। बहरहाल खैर है, कोई आगे पीछे हो जुल रहा काम ते कोई मसला नहीं। अच्छा, कोटे दी ना गल कीती है, कोटे विच काफी सारे सड़े हजारे वाल पैण भरा जड़े हैं वो कोटे विच ही रहते हैं, और ते मैं आखना कि जड़े क्वेटा वाले से भरा इन्हों को के ख्याल एक अपना इन्हों को एक माइये सुनाने हैं, लेकिन पहले टेलीफोन चाके ने। बिल्कुल जी, टेलीफोन। सलाम अलैकुम जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है भाई? खैर है जी? खैर खैरियत जी। कौन गल कर दे हो कितों? हेलो जी जी, कौन गल कर दे हो कितों? अक्सर बात कर रहा हूँ पेशावर से, वो कॉल लाइव कॉल चल रही है वो इस्लामाबाद से। हाँ बिल्कुल, लाइव कॉल पे आप बात कर रहे हैं अख्तर भाई। तासु खे तबीयत उम खदे ओ मेरे ख्याल टीवी दी तासु पहले टीवी बंद के बे मुंह सारे खबर हो के जी जी। चले जी, खैर है। चलो जी, तो कॉल जरा देख सुना करो जी अपना। चलो ते आओ जी, जबरदस्त है। मैं ये सुना के वो भी ना सुना दे, कुछ भी ना सुना दे, क्योंकि सारा सिस्टम हैंग हो गया, इसलिए लोग तो सब सुनना चाहते हैं। अच्छा चलो सुनो फिर। हाँ सुनाओ, मजबूरी है, सुनाओ ना। आज ऐसा ने नए प्रोड्यूसर आए जनाब जलील खान, और जलील खान ने आते ही जड़ा ना सारा कुछ गड़बड़ कर था। तो अब पुराना निजाम नहीं चलता, नवा निजाम चल ना ना। हम बड़े अच्छे प्रोड्यूसर हैं और बड़े सपोर्टिव हैं हर चीज में, जो तैयारी ड्यूटी गाइडलाइन देने तैयारी है प्रोग्राम मैं कर सा। मैं खजी बिल्कुल आओ तुझी करो। तो जलील खान वेलकम,
टू अपना सोना देश हजारा और यकीन ने कि तुसने आने नाल सोना देश हजारा चार चांद लक्षण जरूर बिल्कुल जी। हाँ जी, जिस तरह तुसी चांद दी तरह असा प्रोग्राम भी चांद दी तरह चाहने हैं, ये ना प्रोग्राम तुसी करे ग्रैंड ना ला छोड़ो। ना ना ए जी गल नहीं, हजारे दी तारीख ता एक मुनफरिद प्रोग्राम बिल्कुल सोना देश हजारा सोना देश हजारा तुसी देखते हो। और गल्लां बता शबीर भाई, इसलिए रोटी नहीं खादी दी, सुबह नाश्ता भी नहीं ना कीता, पेट गले भी ज्यादा होंदी, बिल्कुल ना समझ नहीं आंदी कि मैं क्या खाना। टेलीफोन है, खैर टेलीफोन चक ले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है जी? जी हरकत दे जी, कौन बोल रहे हो? मैं इरफान तनोली बोलता पिया इस्लामाबाद तो। अच्छा जी, अपना जारे दा प्रोग्राम तक के ते बहुत खुशी हुई जी, ते लाइव कॉल तुसां की कीती है मैं जी। हरकत दे आपसां तुसां ते ए दसो के जारे नाल केड़े इलाके नाल ताल्लुक है? मैं अब्दाबाद शिमला पहाड़ी नाल शेरवान रोड ते साडा ग्रां है कसक्की कोट। अच्छा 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 अच्छा, शिमला पहाड़ी नेड़े नेड़े ही मतलब तुसां दा ताल्लुक है? जी जी बिल्कुल नेड़े नेड़े। अच्छा, ते कितना अरसा हो गया अपने इलाके तो दूर हो? ਇਹ 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੂੰ, ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਵਿੱਚ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਵਿੱਚ ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੋਣ ਲੱਗੀਆਂ ਤੇ ਗਰਾਂ ਖੜਸੋ ਜੀ, ਗਰਾਂ ਖੜਸਾਂ ਜੀ, ਤੇ ਮੁਝ ਠੰਡ ਹੋ ਸੀ ਦੇਖ ਕੇ ਨੂੰ। ਖੈਰ ਠੰਡ ਤੇ ਹੋਸੀ ਤੇ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਉਸੇ ਦੇ ਹੋਦੇ ਆ, ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਪਤਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਕੋਲ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੰਡ ਤੇ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗ ਸ਼ੱਗ ਬਲਣੀ ਹੈ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਬੈਠਾਂ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਸਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ, ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਇਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੁਕੋ ਇਹ ਦੱਸੋ ਗੈਸ ਹੈ ਕਿ ਲੱਕੜੀ ਸ਼ਕੜੀ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਉਧਰ ਸਾਡੇ ਲੱਕੜੀ ਹੈ ਲੱਕੜੀ, ਤੇ ਮਾਏ ਤੇ ਬੂਟੀ ਛੂਟੀ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਲੱਕੜੀ ਕੱਟ ਕੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ, ਸ਼ਜਰਕਾਰੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਪਤਾ ਸ਼ਜਰਕਾਰੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਾ ਚੱਲਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦੇਖੋ ਬੂਟੇ ਲਾ ਸੋ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਕੋ ਮਤਲਬ ਕਮੀ ਨਾ ਹੋਸੀ, ਤੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਦੀ ਮਤਲਬ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਸੀ, ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਲੱਗੀ। ਜੀ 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 ਬਿਲਕੁਲ, ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਦਫ਼ਤਰ ਬੈਠਿਆ ਸਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੱਕਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲਾਈਵ ਕਾਲ ਮੈਂ ਮਿਲਾਈ ਕਿ ਨਾ। ਕਿਹੜੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ? ਮੈਂ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਕਸ਼ਮੀਰ ਅਫੇਅਰ ਚਾਰ ਬਲਾਕ ਨਾ। ਅੱਛਾ, ਉੱਥੇ ਟੀਵੀ ਹੈ ਮੌਜੂਦ ਹੈ? ਮੈਂ ਮੀਡੀਆ ਸੈੱਲ ਨੂੰ ਡੀਲ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਬਰ ਜੀ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਂ ਤਰਫੋਂ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ। ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਟੀਵੀ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? जी मेरे ख्याल चले गए। और अच्छा जी, वो अपना अनाउंस करो। बिल्कुल जी, ऑन टाइम हो गया हंसने हंसाने जाते जुलने आ, एक खाका देखने आ। शेख साहब या शेखुन, अस्सलाम अलैकुम या अहल अल कबूर। वालेकुम अस्सलाम बरादरन। जी जी, हाजा बेतहाशा इनामुन। जी जी, हाजा बरादरन हमशीराउन बरादरन चाचाउन फूफाउन बुजुर्गानुन बुजुर्गानुन कुलुन नफ्सुन जायकतुल मौत। हाजा क्या बलली हमारा तुन बरादर उन पाकिस्तान पहुंचा उन टेंशन उन प्रॉब्लम उन हाजा एफटाबाद उन हरिपुर की लारी उन नाकारा उन मैं दसो तुसी हाजा पंच घंटे जिथे पहुंचाया तुन खैर खैर गर्मी उन शदीद उन पितकड़ा का मजीद उन ए पेटी गल कर देने है ना जे पता ही नहीं है, मेरी गल सुनो कदों आए हो तुसी? अभी पहुंचा तुन। अभी पहुंचा, किस हस्ते आए हो एबटाबाद? अब फिरा तुन टुरा तुन। एबटाबाद क्यों आए हो? एबटाबाद उन पता लगा उन के टू टीवी उन शो उन खड़काया तुन। अच्छा, मैं सुना कि तुसी आए हो तो रस्ते भी तुसी एक जाई लते हो, जाई दा नाम सही बराबर उन वैगन वाला उन किधर उन नहीं छोड़ा तुन। किथे लते हो ना, किथे लाया तुसी? हाजा खोता कबर उतारा तुन। अल्लाह कोदा कबर ना तुसा लाया? दवा किया तुन तो सीधा इधर टूरा तुन। किस रात दसे थे दा? रात दसा तुन हाजा तू ही दसा तुन काली दास हूँ। प्रॉब्लम उन प्रॉब्लम उन प्रॉब्लम प्रॉब्लम उन प्रॉब्लम उन हाजा एयरपोर्ट उतरा तुन बाहर निकला तुन हाजा रक्षे वाला छिक थ्रू किया तुन
لہذا بولا تن دیرا دینار درم دیا تن دیا ہاں دیا تن جان چھڑایا تن ایتھے کس طرح پہنچے ادھر گڈی چ پہنچا تن اعلی اے حال درا تو دا کس دس ہے حال درا دا عارف قاضی دسا تن اعلی او کون نے عارف قاضی ان سپر سٹار ان ٹی وی ان لاتا داد ان کھڑکایا تن ڈرامے ان لائیو شو ان جتھے دا لگا تن کام کیا تن اعلی مائے دسو تساں نے کتنے بنگلے نے اوتھے باہر چار بنگلہ ان او چار بنگلے اے چار بنگلے کیوں نے لوگاں دے کے کون تساں دے چار برادر ان چار زوجا تن الا الا چار شادیاں کی الگ الگ رکھا تن جنجال ان پرابلم ان تے پاکستان کدھر دیکھتے ہو ماشاءاللہ ان کیسا دیکھ رہے ہو ہاذا حور ان ایکسکیوز می آج ا پاکستان ان چترول ان جی ایک بار پھر تسا ساہر کر دیا اور تسا سکٹ دے ہے اس تو بعد جلی مسکراہٹ تسا دے چہرے تے آئیاں سن اسا بھی کافی انجوائے کیتا تے اسی یہی چاہنے بس اے جڑا صبح کیونکہ ہونا سی صبح دے ٹائم وچ آ گئے ہاں مطلب درمیانہ وقت سان بالکل اور سکٹ بھی جڑا ہے بہت سارے ہزارے والے لوگ بیٹھے جیسے جلال بابا وچ اگر جنہ نہیں دیکھا او بھی سکٹ دیکھو اور اپنے آپ بھی دیکھو تے اساں کو بھی دیکھو بس تو سن بھی دیکھو بس تو سن دیکھ دیکھ کے لوگ ہن رج کے ہن جلنے دا ٹائم ہو گیا تے ہن جلسا پتہ ہی نہیں چلیا ایک گھنٹہ جڑا ہے کس طرح لنگ گیا دیکھو کتنا جلدی ٹائم ہونی تے سی آیا سی 2 منٹ پہلے اوہی نا اتنی گل بات اتنی ساری ہوندیاں کہ رہ جلدیاں دلے وچ لیکن خیر ہے اسی اگلے بدارے ہیں پھر تساں دی خدمت وچ حاضر ہو سا کچھ تساں دی سن سا کچھ اپنیاں سنا سا تا تانی اپنا بہت سارا خیال رکھیو تے شبیر بھائی تسی کیا میں یہ اکھن جی اپنا پاکستان ہے تے اسی ہاں اپنے ملک تا خیال رکھو اور برائے مہربانی تسی کسی بھی ادارے وچ ہو کسی جگہ وچ بھی ہو چاہے سرکاری ملازم ہو چاہے پرائیویٹ ہو اپنے کام نال پیار کرو ایمانداری نال کرو اگر ایمانداری کرساں اور اپنی روٹی حق حلال کرساں تے اے ملک بھی ترقی کرسی پاکستان بھی ترقی کرسی تے اسی بھی ترقی کرساں تے اس الفاظ نال اساں دیو اجازت تے انشاءاللہ اگلے بودہ پھر 12 to 1 تک تو سنا ملاقات ہوسی اور جتنے بھی اساں نے دیکھنے والے جڑے رش جمعرات کو دیکھتے آسے انہوں کو بھی تسی دس چھوڑو جی ٹیلی فون کر کے واٹس ایپ دے کہ جی اے پروگرام ہونے لگا کرسی بودہ 12 to 1 تے اللہ سونے دے والے تے جلنے جلنے آخر بھی چسی تو سنا سونا جا گانا سونا سا او بھی ضرور دیکھو تے اساں کو دیو اجازت دعاؤں بھی رکھو یاد تے اللہ سونے دے والے پاکستان زندہ باد
ਰਾਜ਼ੀ।